चुका है ये दूधपथरी रोड। भाई यहाँ का व्यू तो बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन एक जगह है कि आज बहुत अच्छा है, तो सारे आ रहे हैं यहाँ पे घूमने, तो इस हिसाब से यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। ठीक है गाइस ये देखो, तो अभी आप देख सकते हैं माहौल बहुत अच्छा बना है कश्मीर में। ऐसा माहौल बना है कि बहुत सुनहरा माहौल। फाइनली हम आ चुके हैं अभी, बहुत सारा ऊपर चढ़े दूधपथरी की टॉप की तरह जा रहे हैं अभी। तो हमें जाना है आज ट्रैकिंग जहाँ पे कोई भी पेड़ नहीं होगा, तो हमें वहाँ पे वो नज़ारा देखना है। पिछली बार हम गए थे तो वहाँ जा रहे हैं। तो फैसल भाई अभी धीरे धीरे ही कर रहे हैं, क्योंकि अभी बहुत सारा टाइम है हमारे पास। गाइस अभी हम पहुंचे हैं, तो अब हमें जाना है सबसे ऊपर, तो कहते हैं दोस्मदा। गाइस मैं दोस्त नहीं था, तो गाइस ये है गोडूंगा एरिया, आप देख सकते हो। तो गाइस यहाँ पे बहुत सारा गाइस जो ये है गोडूंगा एरिया। एक ट्रैकिंग वहाँ से जाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना जाम है। आज संडे है इसलिए ज़्यादा जाम है। तो गाइस हमारी ट्रैकिंग शुरू हुई है दूधपथरी में, आप देख सकते हो। अभी हम बहुत ऊपर चढ़े हैं। गाइस हमें सबसे ऊपर टॉप पे जाना है। तो गाइस हम चढ़ रहे हैं यहाँ पे। यहाँ से मेरे साथ 3 बंदे और जुड़ चुके हैं हमारे साथ। तो गाइस अभी हमें बहुत ऊपर जाना है, तो अब देख सकते हो हम कहाँ हैं। अब यहाँ से हम चल रहे हैं, अब हम वहाँ से हम आए नीचे से। अभी हमें ऊपर जाना है। अब देख सकते हो कि मेरे साथ कितने बंदे जुड़ चुके हैं। मैं यहाँ पे हूँ, तो हम यहाँ से आ रहे हैं। ये गाइस यहाँ पे इन लोगों ने सॉन्ग लगाया है, ये हमारे साथ चल रहे हैं। तो यहाँ पे एक घोड़ा है, हम यहाँ पे वो डायलॉग बोलेंगे पहलगाम का, यहाँ पे सारे घोड़े हैं, तुमको नहीं तो। तो गाइस हम दूधपथरी के
सबसे ऊपर टॉप पे है अभी। हमें 0 पॉइंट पे जाना है, तो आप देख सकते हो। गाइस हम अभी दूधपथरी के सबसे ऊपर टॉप पे हैं, हमें 0.5 पे जाना है, तो आप देख सकते हो। अभी हम कहाँ पे, बहुत दूर है दूधपथरी से। हमारी ट्रैकिंग चल रही है, हमारे साथ 3 बड़े जुड़े हैं और वहाँ हमारे साथ फैसो भाई। तो ये 3 बॉयज हमारे साथ है। तो गाइस स्लालम चल रहे हैं अभी, मिलते हैं हम आगे। हाँ तो गाइस थक चुके हैं। तो गाइस ये देख सकते हो अब हम कहाँ पे अभी, सबसे ऊपर टॉप पे है दूधपथरी में। तो गाइस देखो बहुत ही पसीना आ रहा है यहाँ पे, बहुत थक चुके हैं। तो यहाँ पे हमारे बड़े लोग जो है यहाँ पे पहले से ही थे। तो गाइस देखो कितना दूर है। तो गाइस वो दूधपथरी है, कितना दूर है गाइस, ये देख सकते हो आप। बहुत ही थक चुके हैं हम अभी। हम कितना ऊपर आए दूधपथरी से, जहाँ से दूधपथरी दिख ही नहीं रही है। आप देख सकते हो वो है बॉर्डर, वो है पाकिस्तान का बॉर्डर। तो गाइस देखो हम कितना दूर है अभी दूधपथरी से, 0.5 पे जाना है। एक बंदे को ऐसा गर्म हुआ है, आप देख सकते हो। ये हमारे साथ 4 लोग जुड़े हैं, इसको बहुत गर्म हुई, इसने पैंट निकाला। वो दूसरा है, अभी हम 0 पॉइंट। तो गाइस फाइनली वो है दूधपथरी। मैं दौड़ रहा हूँ पहले। तो गाइस 0.5 आ चुका है, वहाँ पे थोड़ी सी दूर पे। अब मैं नहीं रुकने वाला हूँ। तो गाइस मैं दौड़ जा रहा हूँ, अभी खत्म हो चुके हैं हम। तो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं 0.5 पे। आप देख सकते हो कितना दूर आ गए हम अभी। वहाँ पे कुछ बेच रहे हैं, पहले वहाँ जाके कुछ खाएंगे तभी हम चल पाएंगे, वरना हम इधर ही अभी हम, मेरे को बहुत दूर लग रहा है यहाँ से, लेकिन ये देखिए कैसे पड़ गए यहाँ पे। और 2 बंदे, एक वहाँ से आ रहा है, वो रहा, वो थक गए बेचारे, ये लड़ा गए। और मैं अभी चलने की हिम्मत में हूँ, लेकिन ये मान ही नहीं रहे हैं मेरे साथ आने के लिए। आप देख सकते हैं कि हमें कहाँ जाना है। यहाँ इस पॉइंट पे हम पहुँचेंगे इंशाल्लाह। तो मिलते हैं अभी फिलहाल के लिए। यो पकया और मैं गाइस इनको मार रहा हूँ, ये चढ़ ही नहीं रहे। हट हट हट।
तो गाइस ये चढ़ गए। अब इसकी मार से बोलते हैं कि सीधी उंगली से घी नहीं निकलता तो उंगली को टेढ़ा करना पड़ता है। गाइस यहाँ से रोज की नियत है। तो गाइस मेन दूध पथरी तक हमें कम से कम आधा 1 घंटा लगेगा। आज हम बहुत सारा ऊपर चढ़े। आप देख सकते हो कितना दूर है दूध पथरी। वो देख सकते हो आप वहाँ से कितना, वैसे यहाँ से नहीं दिखता है, फिर भी हम आपको दिखाएंगे ज़रूर कि हमने कितना बहुत सारा एंजॉय किया। तो गाइस इतना सारा हमें नीचे उतरना है अभी। वो है असली में दूध पत्थर। जूम करके दिखाता हूँ कितना दूर जाना है हमें। यहाँ से आराम से उतरना चाहिए, बैलेंस रखिए, जल्दी में नहीं करना है ऐसी हो जाएगा। लेकिन यहाँ का व्यू बहुत ही बढ़िया है। यहाँ से अब देखो व्यू कैसा है, यहाँ से बहुत ही बढ़िया व्यू है। मेरे साथ पीछे ये दूसरा बंदा, बाकी हमारे पीछे बंद है। तो मिलते हैं हम नीचे। गाइस मैं बहुत सारा नीचे आया हूँ। देखो वो भी कहाँ पर ही है, नज़र ही नहीं आ रहा है, इतना दूर है अभी। इनकी आज पूरी फट गई सीधे। अभी थोड़ा सा ही दूर है, 1-2 किलोमीटर होगा दूध पथरी। क्या व्यू है यहाँ से। फैसल भाई कैसा लगा? मजा नहीं लगा। कैसा लगा आपको आज? मज़ा आया यार, ज़्यादा मज़ा मेरे को आया जब हम पीक पे चढ़े वहाँ दूध पथरी के ऊपर। क्या सुकून था भाई वहाँ पे। चलो एकदम आज से यार क्या मजनू की वाइब आ गई यार। वो फील, वो हवा, वो पेड़। आज आपने बहुत सारा एंजॉय किया। बहुत एंजॉय तो बहुत हो गया यार, बहुत मज़ा आया।